कितने कप लगेंगे इस चीज़ को पूरी ख़त्म होने में। तो चलो देखते हैं आज की इस वीडियो में। सबसे पहले एक कप तो भर चुका है। अब दूसरी कप भी भर चुका है। तीसरी कप भी भर चुका है। चौथी कप भी भर चुका है। अब पांचवी कप तो पांचवी कप होने से पहले ही पूरी खत्म हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट पर, तब तक सब्सक्राइब